नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत पाठक ग्रो इंडिया में आप सभी का स्वागत करता हूं। क्या आप चाहते हैं अपने खेत की फसल से ज़्यादा मुनाफा कमाना? तो पेश है ग्रो इंडिया की मिनी राइस मिल 670 ट्रैक्टर टाइप मॉडल। एक ऐसी मशीन जो हर किसान को उद्योगपति बना रही है। ये मशीन सीधे ट्रैक्टर से पीटीओ से चलती है, यानी अब बिजली की कोई ज़रूरत नहीं। जहां ट्रैक्टर वहीं आपका खुद राइस मिल है। प्रोडक्शन कैपेसिटी 500 से 600 किलो प्रति घंटा। राइस ब्रोकन, राइस ब्रांड, तीनों आउटपुट एक साथ। हेवी ड्यूटी बॉडी, हाई क्वालिटी स्टील रोलर के साथ। लो मेंटेनेंस और इजी टू ऑपरेट डिजाइन। कम खर्च, ज़्यादा उत्पादन और 100% देसी समाधान। इससे आप अपने खेत का चावल खुद निकाल सकते हैं और गांव के किसानों की फसल प्रोसेस कर अतिरिक्त आय भी कमा सकते हैं। अब किसान नहीं रहा केवल किसान, वो बनेगा उद्योग वाला, क्योंकि यही है ग्रो इंडिया की जीआई मिनी राइस मिल 670 मॉडल। छोटा निवेश, बड़ा बिजनेस। उद्योग वाला भारत के हर गांव तक उद्योग लाने का संकल्प लाता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।